Bismillahirrahmanirrahim. In this lesson, we'll talk about aerobic biofilm reactors. There are different forms of such reactors which are used as a secondary treatment. Basically, ye wahi treatment hai jisme hum microorganisms aur usse related different biochemical reactions use karte hain to treat the waste. So today we will talk about low rate trickling filters. Now, basically again, these are kind of filters which actually try to stabilize the BOD present in the organic content of the wastewater. So aerobic units are biofilm reactors in which the biomass grows attached to support medium. Again, jis hum pehle bhi discuss kar chuke hain, bahut se is tarah ke filters hain. Isme kya hai? Basically the name indicates low rate trickling filters. Low rate means ke isme jo hum introduce karenge wastewater, usme jo organic content hai uski concentration kam hogi. And these are called filters because basically it contains a support medium onto which biofilms develop, and as the wastewater passes through this medium, it percolates through the medium, and as it comes in contact with the biofilm, the microorganisms present in the biofilm, they start stabilizing the BOD, they start degrading the organic matter, thus treating the wastewater. There are many variants of such filters. For example, low rate trickling filter, high rate trickling filters, submerged aerated biofilters, and rotating biological contractors. In this lesson, we'll talk about the first one, low rate trickling filter. ये जितने भी system हैं इस तरह के वो basically standalone unit के तौर पे काम ही use होते हैं. ये ज़्यादातर attached होते हैं as a series with some other units. For example, you can see here, these systems can be used as post treatment of the effluent from the anaerobic reactors. So basically, हमने भी कहा कि these can be used in combination with other reactors, for example with anaerobic reactors. So अगर ऐसा केस हो तो सबसे पहले primary sedimentation tank आएगा, उसकी जगह anaerobic tanks भी use हो सकते हैं, anaerobic reactors भी use हो सकते हैं. वहाँ पे पहले जाएगा waste water, वहाँ पे उसकी treatment होगी, वहाँ से फिर वो आएगा इन filters में, low rate trickling filters में. And in most cases it also happens that after passing through these trickling filters, the waste may be recirculated back to the anaerobic reactors in order to reach high efficiency of the wastewater treatment. Now talking about low rate trickling filter, humne bhi kaha ke jitne bhi is tarah ke aerobic filters hain usme bahut sari variety hai. The first one hai wo low rate trickling filter hai. It consists of coarse material bed such as stone, gravel, etc. onto which we apply the wastewater. जब वेस्ट वाटर इस पर अप्लाई करते हैं तो वेस्ट वाटर में डिफरेंट माइक्रो ऑर्गेनिज्म भी होते हैं, तो जब उनको ये सपोर्ट मटेरियल मिलेगा वो उस पर ग्रो करना शुरू हो जाएंगे, एंड दे विल स्टार्ट ग्रोइंग ओवर देयर. मोर ओवर द ऑर्गेनिक कंटेंट प्रेजेंट द वेस्ट वाटर दैट सर्व्स एज फूड फॉर दीज माइक्रो ऑर्गेनिज्म्स, सो उनकी ग्रोथ जो है इस सपोर्ट मीडियम पर बढ़ती जाएगी इन द शेप ऑफ बायोफिल्म्स. सो दे ऑल्सो स्टार्ट ग्रोइंग एंड दे ऑल्सो स्टार्ट डीग्रेडिंग द ऑर्गेनिक कंटेंट प्रेजेंट द वेस्ट वाटर एज फूड. Now when we apply this, the wastewater percolates in the direction of the drains at the bottom. So kyunki ye support medium iske andar bahut sari spaces hain, so wastewater jo hai wo percolate hoga is medium ke through aur niche drainage ki taraf wo move karega. This percolation allows the bacterial biofilm formation on the surface of the support medium. Abhi humne iska zikr kiya, and these microorganisms then start degrading the organic content present in the wastewater. And due to the spaces present between this coarse medium, the air circulation is also there, which helps in the growth of the microorganisms as well. There are different ways to apply wastewater. हमने ये शुरू में lessons में देखा था कि जब wastewater को apply करना चाहते हैं किसी भी reactor में, किसी भी land filling के लिए, so there are so many ways. For example, यहाँ पे you can see here wastewater is usually applied through rotating distributor moved by hydraulic head of the wastewater. So wastewater जो apply किया जा रहा है यहाँ पे वो rotating distributor के through apply किया जाता है और वो move करता है due to the pressure of the wastewater. So no as such energy is utilized. The liquid percolates rapidly but organic matter is absorbed by the microbial biofilm and is thus degraded. This is a basic sketch of trickling filter. You can see here के यू कैन सी है इट्स काइंड ऑफ मीडियम विच प्रोवाइड्स द सपोर्ट फॉर द ग्रोथ ऑफ द बायोफिल्म्स, एंड यू कैन सी है द बायोफिल्म
बेसिकली स्पॉट मीडिया के ऊपर एक थिन सी ग्रोथ होती है माइक्रो ऑर्गेनिज्म्स की, और जब इसके ऊपर अप्लाई किया जाता है वेस्ट वाटर, वो इससे कॉन्टेक्ट में आएगा और जो बैक्टीरिया है वो वेस्ट वाटर में मौजूद ऑर्गेनिक कंटेंट को डिग्रेड करना शुरू कर देंगे और वाटर जो है यहाँ से परकुलेट होकर नीचे की तरफ मूव करेगा. नाउ द नेम इज लो रेट ट्रिकलिंग फिल्टर, बट द एम इज नॉट फिल्ट्रेशन. बेसिकली फिल्ट्रेशन इसका मकसद नहीं है, दो इट सीम्स लाइक के फिल्टर होके आ रहा है वो वाटर नीचे, लेकिन फिल्टर एक्चुअल हो नहीं रहा. वाई सो? क्योंकि जो स्पेसेस हैं स्ट्रॉन्स के दरमियान या ग्रेवल के दरमियान वो बहुत ज्यादा हैं, तो फिल्ट्रेशन इतनी अच्छी नहीं होती. बेसिक मकसद इसका क्या है? बेसिक मकसद यही है कि हम बीओडी को स्टेबलाइज करें. द फंक्शन इज ओनली टू सप्लाई सपोर्ट फॉर द फॉर्मेशन ऑफ द बायोफिल्म. जो भी ये मीडिया है ये सिर्फ सपोर्ट के लिए है कि बायोफिल्म डेवलप हो वहां पे, और बायोफिल्म फिर फर्दर एक्ट करे टू स्टेबलाइज द बीओडी प्रेजेंट इन द वेस्ट वाटर. नाउ एज द साइज ऑफ द बायोफिल्म इंक्रीजेस, सो जो स्पेसिस हैं बिटवीन दिस पोरस मीडिया वो स्पेसिस कम से कम होती जाएंगी, तो इसकी वजह से जो वाटर है उसकी वेलोसिटी जो है वो बढ़ती जाएगी, उसको ज्यादा जो है तंग स्पेसिस मिलेंगी मूव होने के लिए. तो इसकी वजह से दिस कॉज शेयरिंग स्ट्रेस ऑन दीज बायोफिल्म्स, और उसकी वजह से बायोफिल्म के कुछ पार्ट डिसलॉज होके जो है मीडिया लिक्विड मीडिया में भी आ जाएंगे. दिस कॉज शेयरिंग स्ट्रेस दैट डिसलॉजेस पार्ट ऑफ द अटैच बायोफिल्म. दिस इज नेचुरल फॉर्म ऑफ कंट्रोलिंग द माइक्रोबियल पॉपुलेशन. ऑब्वियसली हमने पहले भी डिस्कस किया था कि जितने भी सेकेंडरी ट्रीटमेंट्स हैं उनमें हम जो माइक्रोबियल पॉपुलेशन यूज करते हैं टू ट्रीट द वेस्ट वाटर, सो वी ट्राई टू लिमिट द ग्रोथ ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स टू सर्टन एक्सटेंट, सो दैट के वो इतने ज्यादा ना हो कि सिस्टम चौक हो जाए, और इतने कम भी ना हो कि वेस्ट वाटर ठीक से ट्रीट ना हो. सो यहाँ पे यू कैन सी कि जब भी बायोफिल्म की ग्रोथ ज्यादा हो जाएगी तो जो पोर्स हैं स्ट्रॉन्स के दरमियान, स्पॉट मीडिया के दरमियान जो स्पेसिस हैं वो कम हो जाएंगी, तो वेस्ट वाटर जो है जो वो मूव कर रहा है उसके दरमियान से, दैट विल हैव अ शेयरिंग फोर्स ऑन द बायोमास ऑफ द बायोफिल्म. सो उससे बायोफिल्म जो है बहुत सारी डिसलॉज हो जाएगी. सो इस तरीके से नेचुरली माइक्रोबियल बायोफिल्म की इंटेंसिटी जो है वो कंट्रोल में रहती है. द डिसलॉज स्लज मस्ट बी रिमूव्ड बाय द सेकेंडरी सेडिमेंटेशन टैंक. ऑब्वियसली हमने पहले भी डिस्कस किया था कि इफ द बायोमास विच इज बीइंग यूज्ड टू ट्रीट द वेस्ट वाटर, अगर वो बायोमास उस रिएक्टर से नेक्स्ट यूनिट में जा रहा है, वी हैव टू मेक श्योर कि वी रिमूव दैट बायोमास बिफोर रिलीजिंग द ट्रीटेड वेस्ट वाटर इन द एनवायरमेंट. दिस इज अ बेसिक सिंपल टिपिकल फ्लो शीट ऑफ अ लो रेट ट्रिकलिंग फिल्टर. यू कैन सी हियर एज यूजुअल फर्स्ट सॉलिड वेस्ट इज रिमूव्ड, सॉलिड पार्टिकल्स आर रिमूव्ड, देन वी हैव द प्राइमरी सेडिमेंटेशन टैंक, एंड देन वी हैव दिस ट्रिकलिंग फिल्टर, एंड देन वी हैव सेकेंडरी सेडिमेंटेशन टैंक जिसमें ऑब्वियसली वी विल ट्राई टू रिमूव द बायोमास एज वेल, एंड देन द ट्रीटेड वेस्ट वाटर इज रिलीज इन द एनवायरमेंट. नाउ द अप्लाइड बीओडी लोड पर यूनिट एरिया इज लोअर, दैट्स वाई द नेम इज लो रेट ट्रिकलिंग फिल्टर. दिस रिजल्ट इन पार्शल सेल्फ डाइजेस्टन ऑफ द स्लज. सो जब रेट स्लो है इसका जो बीओडी आ रही है, तो इसका मतलब है कि ऑर्गेनिक कंटेंट कम आ रहा है, तो ऑर्गेनिक कंटेंट अगर कम आएगा तो जो बायोफिल्म ग्रो कर रही है उसको फूड कम मिल रही है. सो वट हैपन्स दैट बैक्टीरिया स्टार्ट्स टू डाई क्विकली, एंड द रेस्ट ऑफ द बैक्टीरिया ट्राई टू यूटिलाइज द डेड पार्ट्स ऑफ द अदर बैक्टीरिया. सो इस तरह से जो बायोमास ग्रो हो रहा है वो खुद भी स्टेबलाइज साथ साथ हो रहा है, सो इंक्रीजिंग द एफिशिएंसी ऑफ द सिस्टम. एंड दीज सिस्टम्स लो रेट ट्रिकलिंग फिल्टर्स दे रिक्वायर मच हाई एरिया टू बी एस्टेब्लिश्ड टू बी इंस्टॉल्ड. नाउ द एफिशिएंसी ऑफ द सिस्टम इज कंपेरेबल विद द कन्वेंशनल एक्टिविटी स्लज सिस्टम. ऑब्वियसली हमने बहुत सारे अभी तक सिस्टम्स पढ़े टू ट्रीट द वेस्ट वाटर. Every system has its own requirements, its own advantages and disadvantages, and we can compare them. For example, you can see here that this system has almost the same efficiency as of activated sludge system. The operational requirements of this system is very easy, very simple. However, it is not flexible. We cannot do much modifications in this system. This was about low rate trickle filter. I'll see you in next lessons.